किसी को खांसी आने लगेगा, ऊंचाई गले को टाइट करके चोक करके अंदर सांस लेना पहले टुकड़ों में। थोड़ी को कंठकूप से लगा के, जालंधर बंद कहलाता है। थोड़ी को कंठकूप से लगा लेते हैं, श्वास को रोक के रखना, जालंधर बंद, और इसके बाद दाएं नोस्ट्रल को बंद करके श्वास बाहर से निकालते हैं। उज्जाई प्राणायाम थायराइड के लिए, गले की दिक्कत रहती जिनको, हकलाना, तुतलाना, आवाज का अटकना, रात में स्लोरिंग की शिकायत, खर्राटे आती जिनको, रात में स्लोरिंग की शिकायत करते हैं। हमारे देश में तो सौभाग्य है, विदेश में तो कहते जिसको सुना है खर्राटे आती है तो पत्नी छोड़ के चली जाती, तलाक दे देती है। राज जी आप कीजिए, देखें कैसे करते हैं इसको श्वास को रोक के